तो आपको पता होगा कि हमारे पिछले वीडियो में हमने अपना पुराना बैट रिपेयर करवाने के लिए दिया था। फिर अंकल ने हमें बोला था कि आप अगले दिन आ जाना इस बैट को लेने के लिए। फिर क्या आज बाइक लेकर हम चले जाते हैं उस सुतार की दुकान पर। यहाँ पर आके देखा कि हमारा जो बैट है वो बाहर ही पड़ा है और इनकी दुकान तो बंद है। फिर इनको फोन करके हम इनको दुकान बुला लेते हैं। यहाँ से बाइक उठाकर हम सीधा चले जाते हैं स्पोर्ट्स की दुकान पर। यहाँ पर आते हैं हम अपने बैट के ग्रिप लगवाते हैं। और तो हमारे पास बैडमिंटन भी पड़ा है, इसलिए मेरे को शटर कॉक भी लेनी है। में पड़े बैट को देखकर हम घर आ जाते हैं। फिर शाम को हम बाहर बैडमिंटन खेलते हैं और सामने की तरफ है राजू भैया और हमेशा की तरह जीत मेरी होती है। फिर क्या हम दोनों आपस में 200 रुपए की शर्त लगाते हैं। फिर हम खेलने लगते हैं क्रिकेट। यहाँ पर टॉस करने के बाद राजू भैया बैटिंग करते हैं और मैं बॉलिंग करता हूँ। हमारे यही गली क्रिकेट का आनंद उठाने के बाद हम घर आ जाते हैं। फिर क्या मिलते हैं कल एक और न्यू वीडियो में।